दिस इज डॉक्टर सुशील। आज हम टिनिटस के बारे में बात करेंगे। टिनिटस है क्या? टिनिटस एक डिजीज है ईयर की, जिसमें होता क्या है, जब कोई भी साउंड का सोर्स प्रेजेंट नहीं होता फिर भी साउंड का सेंसेशन होना या आवाज सुनाई देना, इस चीज को, इस तकलीफ को हम टिनिटस बोलते हैं। ये बढ़ती उम्र के साथ हो सकता है या और भी कई कारण हैं जिसके साथ हो सकता है। आइए हम देखते हैं। कई बार होता है कि जो साउंड है वो कॉन्टिन्यूअस होता है, कई बार होता है रुक रुक के होता है। जैसे आप बिल्कुल क्वाइट रूम है, आप सो रहे हो तो भी सौ या चिड़िया की जैसी आवाज़ टाइप में, या कहीं कुछ किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जैसा आवाज़ आना, ये कंटिन्यू हो चलता रहता है, या थोड़ी देर रुकेगा फिर आएगा, फिर रुकेगा फिर आएगा, इस टाइप का। इस ऐसे पेशेंट्स बताते हैं आपको। ओपीडी में आप देखोगे तो पेशेंट इस तरह से बताएंगे। सो एक्चुअली कॉज क्या होता है इसका, क्यों टिनिटस होता है? ऐसे लोग जिनका ऐसा ऑक्यूपेशन है, जैसे ट्रैफिक पुलिस, लगातार लाउड नॉइज में, लाउड नॉइज की एक्सपोजर में उनको वहां रहना है एटलीस्ट 6 to 8 आवर्स, या उससे भी ज़्यादा हो सकती है। तो कंटिन्यूअस वही प्रोफेशन है, वही ऑक्यूपेशन है, तो कई सालों से कर रहे हैं, तो उस वजह से ये चीज़ हो जाती है उसके एक्सपोजर में। फिर हियरिंग लॉस अगर किसी का हो चुका है तो उसको भी टिनिटस की समस्या होती है। साइड इफेक्ट कुछ मेडिसिन जैसे एस्पिरिन है, आइबुप्रोफेन है, तो इनका साइड इफेक्ट होता है, तो जिस वजह से टिनिटस हो जाता है। ईयर वैक्स की वजह से हो सकता है, आप ईयर क्लीनिंग नहीं किए हो तो, और बहुत ज़्यादा वैक्स कलेक्ट हो गया है वहाँ पर ईयर में, तो टिनिटस की समस्या हो सकती है। हेड इंजरी हो गया हो या नेक इंजरी हो गया, जो नर्व है, जो साउंड को सेंड करते, साउंड सिग्नल्स सेंड करती है ब्रेन को, तो वो नर्व अगर वहाँ पे इंजरी हो गई हो तो भी टिनिटस हो सकता है। टिनिटस के लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन हैं, काफ़ी हेल्पफुल हैं, जैसे चिंडम सल्फ हो गया, कालीकार्ब हो गया, और सिंकोना ऑफिसिनालिस है, और एक ईयर ड्रॉप है, वेरस्कम एल्बम से बनता है, दैट इज मुलेनिन ऑयल। ये भी काफ़ी हेल्पफुल होता है ईयर प्रॉब्लम्स में, और टिनिटस, पर्टिकुलरली टिनिटस में भी हेल्पफुल होता है। एंड ग्रेफाइट, लाइकोपोडियम आर ऑल्सो अदर रेमेडीज विच कैन हेल्प इन दिस कंडीशन। और फिर से एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर कोई भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं तो होम्योपैथिक डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, अपने से ना लें। ओवर डोजिंग से हो सकता है समस्या